ठीक है, आइए तब। हाँ, गियर लगाइए। टाइमिंग चेन का मैग्नेट का प्लेट निकाले एकदम आसानी से, इसी के माध्यम से निकालेंगे। देखिए कितना जल्दी निकाल लेंगे। तो हेलो गाइस, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। इसमें देखिए कितना आसानी से खोल रहे हैं, एकदम आसानी से निकाल सकते हैं। निकल गए। 20 सेकंड में निकाल सकते हैं आराम से। और उसके बाद टाइमिंग चेन बदलेंगे इसका पूरा। खोल लिए सारा, अब फिटिंग करेंगे। रोलर लगाएंगे, बड़ा वाला, छोटा वाला, छोटा वाला लगा दिए। ये अंदाजे से मिला है दोस्तों, अभी बाद में पैकिंग में मिला देंगे। डॉक्टर साहब क्या पढ़ा रहे हैं? वो पहले छोटा गाड़ी धोआ सीखा होता है ना। हम लोग का जीजा आया। अच्छा, उसका फेस रिवील करो जीजा का। देखो जीजा बैठा है। ठीक है डॉक्टर साहब, काम दिख गया। लीजिए ना। डॉक्टर साहब अच्छा पेशेंट को ट्रीटमेंट कीजिए। जीजा है। हम लोग जांच में आए हैं आज डॉक्टर साहब के पास। कैसे पेशेंट का जांच हो रहा है। अच्छा, आई स्मार्ट का ट्रीटमेंट हो रहा है डॉक्टर साहब के द्वारा। उनका क्या किडनी खराब हो गया क्या डॉक्टर साहब? लीवर फेल है। उसका लीवर फेल है। लीवर का जांच किया जा रहा है अभी। बस लीवर में कुछ सुई लगाया जा रहा है। बहुत ज्यादा कमजोरी हो गया। कमजोरी हो गया। डॉक्टर साहब कमजोरी को देख रहे हैं। इसमें थोड़ा लीवर का विटामिन सी दे रहे हैं। डॉक्टर साहब के पास आए हैं जांच करने के लिए कि आई स्मार्ट का कैसे जांच हो रहा है। अभी खाली अल्ट्रासाउंड हो रहा है। अभी अल्ट्रासाउंड हो रहा है। अच्छी बात।
वो भी होगा। MRI नहीं ना होगा डॉक्टर साहब? नहीं नहीं, MRI की जरूरत नहीं पड़ेगी, अगली बार हो सकता है। अगले बार हो सकता है। हाँ। अच्छा अच्छा, अगले बार जैसा मतलब वैसा कुछ मत कीजिए, उसका अल्ट्रासाउंड में ही काम हो जाए। ठीक है, आप डॉक्टर साहब को दीजिए। डॉक्टर साहब, हाँ डॉक्टर साहब लगे रहिए। हमारे क्या कौन सा आपको पाई गई पंखा टंका কথা নিয়ে আইলে तो दिया से भाई तो पंखा तो होना है एयर बोला था। अच्छा, अधिकारी लोग को थोड़ा हवा खिलाया जाए। टाइमिंग चल खराब है। दोनों टाइपिस को एक बराबर मिला लेंगे, जो कि किट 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 का साउंड नहीं आएगा और प्रॉपर साउंड आएगा, बढ़िया साउंड आएगा। नहीं तो क्या होगा, अगर तो किट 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 का साउंड आ जाएगा तो उसमें साउंड में अच्छा नहीं लगता होगा इसको चलाने में। बिल्कुल नया जैसा साउंड बढ़िया आ गया। और इंजन ऑयल सारा कम निकला है, जो कि इसका पूरा वीडियो को नहीं दिखा पाए, काम ज़्यादा है। इधर चैन स्पॉकेट भी लगाए, पूरा चैन स्पॉकेट वगैरह सब कुछ लगा दिए, बढ़िया लगेगा चलाने में। थोड़ा चला के देख लेते हैं। हाँ ये है भैया, जबरदस्त है ना, पबिया के बगल में। थोड़ा चला के देख लेते हैं, लो ना।
अच्छा लग रहा है, ठीक है चलाने में। आपको इसी तरह वीडियो मिलता रहेगा। मैं आप लोग मेरे चैनल को फॉलो कीजिए, फॉलो नहीं करते फॉलो कीजिए।